नहीं बचेगा। गुरुदेव के चरणों में जनक का प्रणाम स्वीकार। मैं पुत्र से भगवान परशुराम के चरणों में प्रणाम करता हूँ। जनक कहो क्या कारण है? यह भारी भीड़ भाड़ क्यों है? यह अभी शोर साक के साथ वीरों में अतीरी से बोले बचन कठोरा, कहूँ जन जनक धनुष के तोरा, भेगी देखा के चरणों में सीता का प्रणाम स्वीकार। वरना चौपट कर डालूंगा। जहां तक भी है राज्य तेरा, उलट पलट कर। नाथ सम्मोधन भंज निहारा, होई केऊ एक दास तुम्हारा। हे नाथ, शिव जी के धनुष को तोड़ने वाला आप ही का कोई एक दास होगा। क्या आज्ञा है, मुझसे क्यों नहीं कहते? आयस कहा कहीं किन मोरी, सुनी रिसाई बोले मुनि कोई। सेवक वो है जो सेवा का काम करे, शत्रु का काम कर दे। सुनौ राम जय शिव धनु तोरा, सरस बाहु समसोरि कुमोरा। राम, जिसने सूर्य के धनुष को तोड़ा है, वह सत्य भाव के समान मेरा। बहु धनु तोरी ललिताई, कभो न असिर से कीन्ही गोसाई। एहि धनु पर ममता कही है तू, सुनी रिसाई को प्रभु कुल है तू। हे मुनिराज, लड़कपन में हमने ऐसी कई धनुषें तोड़ डाली, तब तो आपने ऐसा क्रोध नहीं किया। फिर इस पुराने धनुष पर इतनी ममता किस कारण? रेना रेनप बालक काल बस भोलक तो ही न संभार, धनु समति पुरारी धनु विदित सकल संसार। राजा के लड़के, मुंह संभाल कर बोल। तो शिव जी का धनुष सारे संसार में विख्यात है, उसे तू मामूली धनुष समझ रहा है। लखन कहा हंसी हमरे जाना, सुनहु देव सब धनुष समाना। काचति लाबु जून धनु तोरे, देखा राम नयन के भोरे। हे मुनिराज, पुराना धनुष था, छूटा ही टूट गया। इसमें प्रभु श्री रामचंद्र जी का भी कोई दोष नहीं है। मुझे लगता है तेरे सर पे काल बजा रहा है। छुवत टूटर बते न दोषु, मुनि बनु काज करई न रोसु। बोले चितई पर सुखी ओरा, रे सट सुनई सुभावना मोरा। हे मूर्ख, तू मेरे स्वभाव को जानता नहीं है। फिर या तो छूटा ही टूट गया, इसमें आप बिना ही कारण क्रोध कर रहे हैं गुरुदेव। बालक बोली बधौ नहीं तोई, केवल मुनि जड़ जानहि मोहि। मैं तुझे बालक समझकर छोड़ रहा हूँ, तू मुझे साधारण मुनि मत समझ। बाल ब्रह्मचारी अति को, विश्व विदित क्षत्रिय कुल द्रोही। मैं विश्व में विख्यात क्षत्रिय कुल का द्रोही हूँ। भुज बल भूमि भुन भूमि किनी, विपुल बारमय देवन दीनी। मैंने अपनी भुजाओं के बल से इस धरती को कई बार शत्रुओं से विहीन कर दिया है और ब्राह्मणों को जान दे दिया। सहस्र भाव मुझ छेद निहारा, परसु विलोक महीप कुमारा। इस परशु को देख, इसमें सहस्र भाव की भुजाओं पर करना है। बिहसी लखुन बोले मृदुबानी, अहो मुनीश महाभटमानी। मुनि मुनि मोहि देखाव कुठारो, चल चहत उड़ावन फूकी पहाड़ो। हे मुनिराज, आप मुझे बार बार यह फरसा दिखा रहे हैं
भूख से पहाड़ उड़ाना चाहते हैं। कोशिक सुनो मंद यह बालको, कोटिक काल बस निज गुल घालको। हे जनक, ये बालक काल के वश में हो रहा है, इसीलिए मुझे अनुचित सावधान बोल रहा है। काल कवल होई चन माही, कहो पुकारी घोर मोहि नाही। साल भर में ये काल का ग्रास बन जाएगा। लखन कहे मुनि सुजसु तुम्हारा, तुम्हें अछत को बरने न पारा। हे मुनिराज, आपने अपना द्वेष अपने मुंह से बार बार अनेकों बार वर्णन किया है। किस तरह आपने निर्दोष शत्रुओं को मार डाला है। अभी जन दे दोष मोहि लोगु, कटुवादी बालक बद जोगु। अब मुझे दोष मत देना, ये बालक मृत्यु का योग्य है। कोशिक कहा चिमहि अपराधु, बाल दोष गुण कनहि न साधु। हे मुनिराज, बालक के दोष और गुण पर साधु लोग ध्यान नहीं देते, उन्हें क्षमा करते हैं। उत्तर देत छोड़ो बिनु मारे, केवल कोशिक सील तुम्हारे। हे मुनिराज स्वामित्व, ये मुझे बार बार उत्तर दे रहा है, केवल आपके सिर के कारण इसने छोड़ा। कहूँ लखन मुनि सील तुम्हारा, को नहीं जान विदित संसारा। माता पिता उरने भैली के, गुर ऋण रहा सोच बड़े जी के। बस मुनिराज, आप बिना ही कारण क्रोध कर रहे हैं। सो जन हमारे माथे काड़ा, दीन चली गए ब्याज बड़बाड़ा। अब आनई व्यपरिया बोली, तुरंत देव न थेली खोली। लगता है ये हमारा ही माथे गाड़ा था। अब दिन भी बहुत बीत गए और ब्याज भी बहुत बढ़ गया होगा, इसलिए आप किसी हिसाब करने वाले को बुला लाइए, मैं तुरंत थैली खोल कर दे दूंगा। मूर्ख बन बालक, नाथ करहूँ बालक पर छोहूँ, सुध दुध मुख करई न को। हे नाथ, बालक पर दया कीजिए, इस दूध मुहे बच्चे पर क्रोध न कीजिए। यदि प्रभु यह आपका प्रभाव जानता तो क्या यह ना समझ आपकी बराबरी करता। जो लरिका कछु अज गई करही, गुरु पितु मातु मोद मन भरही। करे कृपा शिशु सेवक जानी, तुम समशील धीर मुनि ज्ञानी। बालक यदि कोई शरारत भी करते हैं तो गुरु माता पिता आनंद से भर जाते हैं। इसे छोटा बच्चा और सेवक जानकर दया कीजिए, आप तो ज्ञानी मुनि हैं। गौरी शरीर श्याम मन माही, काल कूट मुख पय मुख नाही। हे राम, तुम्हारा भाई ये गोरा शरीर है, लेकिन इसके अंदर कानपुर के समान बीज भरा हुआ है। मैं तुम्हारा अनुचर मुनिराया, परिहरि कोप करहि अबधाया। टूट चाव नहीं जुलहि निशाने, बैठई होई आय पिराने। हे मुनिराज, मैं आपका दास हूँ और आप बिना ही कारण क्रोध कर रहे हैं। आपके खड़े खड़े पैर दुखने लगे होंगे, अब आप बैठ जाइए। जो अति प्रिय तो करहि उपाय, जो रही को बड़ गुनि बोलाई। बोलत नखनहि जन गुडेराई, मस्त करहा अनुचित भल नाही। यदि धनुष अत्यंत प्रिय है तो कोई उपाय किया जाए और किसी गुणी कारीगर को बुलाकर इसे जुड़वा दिया जाए। बोले राम ही देनी होरा, भयं विचारि बंधु लघु तोरा। मनु मलिन तनु सुंदर केसे, विसरस भरा कनक घटू जैसे। हे राम, ये तुम्हारा भाई मन का मलिन और तन का सुंदर है, जैसे विष से भरा हुआ सोने का घड़ा हो। अति विनीत मृदु शीतल बानी, बोले राम जोर जुग पानी।
सुनो नाथ तुम सहज सुजाना, बालक बचन करई नहीं काना। हे नाथ, आप तो स्वभाव से ही सरल हैं। आप बालक के वचनों पर ध्यान न दीजिए, उसे सुना अनसुना कर दीजिए। बर रे बालक एक स्वभाव, ये नहीं न संत विदूषई काहू। तही नाही कछु काज बिगारा, अपराधी में नाथ तुम्हारा। बर्रे और बालक का तो एक स्वभाव होता है, संत लोग इन्हें दोष नहीं लगाते। फिर लक्ष्मण ने तो कोई काम नहीं बिगाड़ा है। हे नाथ, हे मुनीश्वर, अपराधी तो मैं हूँ। कृपा को बुद्धु बदब गोसाई, मोह पर करई दास की नाई। खाई बेगी जय विधिर से जाई, मुनिदायक सोई करो उपाय। अतः हे प्रभु, कृपा क्रोध जो कुछ करना हो दास समझकर मुझ पर कीजिए। कहा मुनि राम जाई ऋषिकेशे, अजहु अनुज तब चीतो देशे। हे राम, क्रोध जाए तो झाग कैसे? तुम्हारा भाई आपके तेरी नजर से मेरी तरफ देख रहा है। बहई न हाथ गहई ऋषि छाती, भाग उठार कुंठित न घाती। भयो राम विधि फिरय सुभाव, मोरे हृदय कृपा कसी काऊ। और मुझे ये आश्चर्य हो रहा है कि मैं तुम्हारा कुंठित कैसे हो गया? अब तक इसकी मृत्यु क्यों नहीं हुई? मेरे मन के अंदर शांति कैसे हो गई? बेगी करऊं कि न आँख न ओटा, देखत छोट खोट न फूटोटा। और हे राम, इसे सीधे मेरी आंखों से अलग कर दिए। ये बहुत छोटा है। बंधु कहे कटु समत तोरे, तू चल भी नहीं करस कर जोरे। और तेरा भाई तेरी सम्मति से मुझे कटु वचन बोल रहा है। राम कहे उरिस तनय मुनीसा, कर कुठारु आगे यह शीशा। हे मुनीश्वर, क्रोध छोड़िए। आपके हाथ में फरसा है और मेरा यह सिर आपके आगे। अब जिस प्रकार आपका क्रोध जाए, हे मुनिराज, वही कीजिए। मुझे आपका दास जानिए। देखी कुठार बाण धनु घाती, भेलरी गई सबीर विचारी। नाम जान पे तुम्हें न चीना, वंश सुभाय उतर दई दीना। आपके हाथ में फरसा और धनुष धारण किए देखकर बालक को क्रोध आ गया। वो आपका नाम तो जानता था, परंतु उसने आपको पहचाना नहीं। हे प्रभु, अनजाने में हुई भूल को क्षमा कीजिए। जो तुम होतय मुनि की नाई, पदरज सिर सुतरत घोसाई। क्षमो चूक अनजान तकेरी, जरई विप्र उर कृपा घनेरी। हे मुनिराज, यदि आप मुनि की तरह आते तो बालक आपके चरणों की धूल को सिर पर रखता। हमें तुम्हारी सरी बरी कस काता, कहूँ न कहा चरण कहा माता। राम मात्र लघु नाम हमारा, परसु सहित बड़ नाम तोहारा। और आपकी और हमारी बराबरी कैसी नाथ? कहाँ मेरा राम मात्र छोटा सा नाम, और कहाँ आपका परशु सहित बड़ा नाम परशुराम। देव एक गुण धनुष हमारे, नवगुण परम पुनीत तुम्हारे। सब प्रकार तुम सनहारे, चलो विप्र अपराध हमारे। हे देव, हमारे तो केवल एक ही गुण धनुष है। आपके तो परम पवित्र सम, दम, तप, सोच, क्षमा, ज्ञान, विज्ञान और आस्तिकता, ये 9 गुण हैं। हम तो सभी प्रकार से आपसे हारे हैं। निपट द्विज करी जा रही मोही, में जस विप्र सुनावहु तोई। चाप सुवासर आहुति जानू, कोप मोर अति घोर कृशानु। हे राम, मैं जैसा मुनि हूँ तुम्हें सुनाता हूँ।
मैंने अपने यज्ञ में कई शत्रुओं के सिरों की बलियां दे दी है। हे मुनि, विचार कर बोलिए। आपका क्रोध बहुत बड़ा है और मेरी छोटी सी भूल है। पुराना धनुष था, छूते ही टूट गया। मैं किस कारण अभिमान करूं? छत्रई तनुधरि समर समकाना, कुल कलंक तई पावन आना। कहम सुभावन कुलहि प्रशंसी, कालम डरई नरन रघुवंशी। क्षत्रिय का शरीर धारण कर जो युद्ध में डर गया, उस नीच ने अपने कुल को कलंक लगा दिया। मैं स्वभाव से ही कहता हूँ, कुल की प्रशंसा करके नहीं, कि क्षत्रिय रण में काल से भी नहीं डरते हैं। विप्र वंश के ऐसी प्रभुताई, अभय होई जो तुम ही डेराए। सुन मृदु गुण वचन रघुपति के, अधरे पटल पर सुधर मति के। ब्राह्मण वंश की ऐसी ही महिमा होती है, जो आपसे डरता है वो सभी से निर्भय हो जाता है, अर्थात जो भय रहित होता है वह भी आपसे डरता है। राम रमापति कर धन हो, खींचो मिटे मोर संदेह हो। प्रीत जात आपहि चल गया हो, परशुराम मन विस्मय भय। हे राम, ये रमापति का धनुष है, इस पर तुम चाप चढ़ाओ, मेरा संदेह दूर हो जाए। जय रघुवंश बनज बन भानु, गहन तनुज कुल दहन कृशानु। जय सुर विप्रधेनु हितकारी, जय मद मोह कहो ब्रह्महारी। त्राहिमाम प्रभु। हे प्रभु, मैं अपने बल के अभिमान में आपको पहचान नहीं सका, मुझे क्षमा करें। जनक कीन कोस कहीं प्रणाम, प्रभु प्रसाद धन भंजन राम। मोहि कृत कृत्य कीन देहु भाई, अब जो उचित सो काई गोसाई। श्री रामचंद्र। हे प्रभु, हे श्री राम, अब मुझे जाने की आज्ञा दीजिए। जाइए भुवनेश्वर।